स्टार्ट कर दिया है। थोड़ी सी वीडियो की स्पीड मैंने तेज़ इसलिए की है क्योंकि इसके ऊपर काफ़ी लंबी वीडियो हो जाती है। अगर आपने मेरे चैनल के ऊपर वीडियो देखनी है कि वॉल क्लियरेंस आपने कैसे करनी है, उसको कैसे चेक करना है, तो मेरे चैनल के ऊपर 1.8 की, 1.5 टर्बो चार्ज की, सिटी की हर गाड़ी की डिटेल वीडियोस पड़ी हुई हैं, आप सर्च करके देख सकते हैं। तो वॉल्केनस जो थी वो इसकी पहले भी हो चुकी है, अभी दोबारा से हम चेक करते जा रहे हैं। उसमें इतना फ़र्क नहीं है, लाइट सा फ़र्क है, या तो थोड़े से लूज़ हैं या तो थोड़े से टेपर टाइट हैं। वो टाइम के साथ चलने के बाद ऐसा फ़र्क आ जाता है, लेकिन हमने टेपर प्रॉपर उतनी एडजस्टमेंट के साथ किए हैं जितने कि होंडा कहता है, उतनी हमने इसकी एडजस्टमेंट की है। तो पहले राउंड के जो टेपर हैं हमारे 1 और 3, मतलब ये एग्जॉस्ट के, और 1 और 2 जो है वो इनटेक के, हमने वो एडजस्ट कर दिए हैं, वो मैंने आपको दिखा भी दिए हैं। अब इसके बाद जो नेक्स्ट वाले टैपर्ट हैं जो कि एग्जॉस्ट हमारा 2 और 4 नंबर आ जाएगा, और इनटेक जो है हमारा